फ्रेंड्स हमारी इस वीडियो को कर दीजिए लाइक, नीचे लाइक का बटन होगा, और कर दीजिए सब्सक्राइब ताकि फ्रेंड्स आप देख सकें हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। दबा दीजिए घंटा। हाउ टू डाउनलोड साउंड इफेक्ट एंड 8 साउंड इफेक्ट ऑन द कार्टून टू फाइटिंग एंड ऑल। अगर फ्रेंड्स आज के वीडियो में ज़रा से भी स्किप मत करना। अगर फ्रेंड बाई चांस आप स्किप कर दोगे ना तो यार कुछ भी नहीं चलने वाला। तो भाई इसलिए मैं आपको बता देता हूँ यार, कहाँ की जल्दी हो रही है। अपन पूरी वीडियो देखो बैठ के। और क्या फ्रेंड्स को कि यार आपको डाउनलोड तो कर लोगे पर 8 कैसे होगा ये आपको नहीं मालूम होगा। तो भाई इसलिए गाइस आज की वीडियो फ्रेंड मैं आपको बता रहा हूँ, कोई काफ़ी सारी रिक्वेस्ट आ रही थी। सो गाइस आज की वीडियो का लाइक है मैं 50 लाइक्स का देखते हैं फ्रेंड, आप इसे कितनी जल्दी कंप्लीट कर देते हो। अगर ये कंप्लीट कर दिया तो मैं आपके लिए और अच्छे से साउंड इफेक्ट लाऊंगा। तो गाइज आज की उस लाइक वीडियो का लाइक है तो बता दिया है। तो फ्रेंड अब विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, आपने जाना है जेटार जीवर में, यानी फ्रेंड्स आपको जेटार जीवर डाउनलोड करना है। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसको डाउनलोड करने के बाद फ्रेंड्स आपको करना क्या है, मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको जिप फाइल की लिंक प्रोवाइड करा दी है। वहाँ से आपको फ्रेंड्स आपको जिप फाइल डाउनलोड करानी नहीं है। अब फ्रेंड मैं आपको बता देता हूँ कि वो जिप फाइल फ्रेंड जब आप डाउनलोड करोगे तो आपको क्या इंटरफेस आएगा फ्रेंड्स, कैसे आपको उसको मेरे डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करना है। यदि फ्रेंड्स आप डिस्क्रिप्शन की लिंक से इस लिंक पे आओगे आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन आएगा, हाउ टू डाउनलोड साउंड इफेक्ट एंड 8 साउंड इफेक्ट। फ्रेंड्स आपको इधर नहीं मिले तो आप इधर सर्च बॉक्स में सर्च कर सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स अभी डाला है पोस्ट नया नया तो फ्रेंड इधर ही मिल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड ये जो दिख रहा है आपको उस पर दबाना है, हाउ टू 8 साउंड इफेक्ट पे दबाना है। उसके बाद जो ये नीचे दिख रहा है फ्रेंड्स फाइटिंग साउंड इफेक्ट्स लिंक क्लिक हेयर टू डाउनलोड, फ्रेंड्स आपको इस पर दबाना है। इसी फ्रेंड्स आप इस पर दबाएंगे आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन आएगा, सब्सक्राइब टू अनलॉक डाउनलोड लिंक। फर्स्ट को सब्सक्राइब करना है फ्रेंड्स, यहाँ से आपको सब्सक्राइब करना तभी खुलेगी लिंक। यहाँ से फ्रेंड्स इसको सब्सक्राइब कर दोगे। फिर फ्रेंड्स आपको करना क्या है, यहाँ से बैक वाला दबाना है, यहाँ से बैक आना है, दोबारा सब्सक्राइब करना है मेरे फ्रेंड के चैनल को। फिर फ्रेंड्स आपको बैक आना है, फिर ये अनलॉक दिख रहा है आपको अनलॉक पे दबाना है, गेट लिंक पे दबाना है फ्रेंड्स। जैसे फ्रेंड्स आप गेट लिंक पे दबाओगे आपके सामने ये आ जाएगा, आपको इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेना। उसके बाद फ्रेंड्स कैसे ऐड करना है चलिए फ्रेंड मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद फ्रेंड आपको क्या करना है, प्ले स्टोर पे जाना है और एप्लीकेशन सर्च करनी है जिसका नाम है काइनमास्टर, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। फ्रेंड्स आपको इसको भी डाउनलोड कर लेना है। अगर फ्रेंड्स आपको चाहिए कि आपको काइन वाटर मार्क नहीं मिले तो फ्रेंड्स आपको उसके लिए अब मेरे डिस्क्रिप्शन में जाना होगा। वहाँ फ्रेंड्स मैंने आपको एक वीडियो की लिंक दी है, वहाँ से फ्रेंड आपको कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स क्या करना है चलिए फ्रेंड मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स आपको जेटार जीवर ओपन करना है। आपने जहाँ से भी मेरी फाइल डाउनलोड करी है वहाँ फ्रेंड्स आपको चले जाना है। वैसे तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अपने अपने जहाँ से भी फ्रेंड डाउनलोड होकर आई होगी आपको वहीं पर रखना है। जैसे यूज क्रोम से करा होगा, यूसी ब्राउज़र से करा हो, यूसी ब्राउज़र से करा होगा तो यूसी डाउनलोड्स में आई, क्रोम से करा होगा तो डाउनलोड्स में आ जाएगी। उसके बाद ये वाली फाइल को आपको दबाना है, एक्सट्रैक्ट हेयर दबाना है, पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड देख लीजिए फ्रेंड्स। स्मॉल लेटर में लिखना है, सॉरी फ्रेंड्स बिग लेटर्स में लिखना है BYTM लिखना है फ्रेंड्स, स्मॉल लेटर्स में नहीं लिखना है आपको, और बिग कैपिटल लेटर्स में लिखना है फ्रेंड्स। और आपको ये वाला फाइट वाला एक फोल्डर मिल जाएगा। जैसे ही फ्रेंड आप इसको ओपन करेंगे आप सामने काफ़ी सारा साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे। उसके बाद फ्रेंड आपको कुछ नहीं करना है, अपने काइनमास्टर जो एप्लीकेशन से आपने डाउनलोड की थी आपको उसको ओपन कर लेना है। जैसे फ्रेंड्स आप उसको ओपन करेंगे सामने इस तरीके का ऑप्शन आएगा। अब फ्रेंड्स क्या करना है, प्लस पे दबाना है, फिर इस पे दबाना है 16:9। उसके बाद फ्रेंड्स आपको ले लेना है जहाँ से फ्रेंड्स आपने इसको रिकॉर्ड कराया था। फ्रेंड रिकॉर्ड कैसे करना है तो फ्रेंड्स उसकी उस वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप डीजी रिकॉर्डर से कोई से भी रिकॉर्डर यूज़ कर सकते हैं, उससे फ्रेंड्स आपको रिकॉर्ड कर लेना है, अपनी वो रिकॉर्ड कर लेना। और फिर रिकॉर्ड करने के बाद आपको करना क्या है चलिए फ्रेंड मैं आपको बता देता हूँ। फ्रेंड जैसे फ्रेंड ये वाला मैं ले लेता हूँ, मैं आपको ये वाला ऐड करके बताऊँगा फ्रेंड्स। अभी फ्रेंड्स ज़्यादातर क्या होता है हम दो बड़े साउंड इफेक्ट नहीं ले पाते, तो फ्रेंड्स आपको पहले वो एक रिकॉर्ड कर लेना है, फिर उसके बाद के सारे फ्रेम डिलीट कर देना है, फिर सेकंड रिकॉर्ड कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ जो दिख रहा है आपको इस पर दबा के जो साउंड दिख रहा है आपको साउंड को जीरो कर देना है। आपको दूसरे पे भी ऐसे ही करना है, साउंड को जीरो कर देना है। उसके बाद फ्रेंड जैसे ही आप खोलेंगे आपको सामने इस तरीके का ऑप्शन आएगा, ऐसे करना फ्रेंड। जब तक जहाँ से फ्रेंड्स आपकी रिकॉर्डिंग शुरू होती है वहाँ पे आपको होल्ड करना है। होल्ड करने के बाद कैची दिख रहा है फ्रेंड्स,
आपको इस पे दबाना है, ये दिख रहा है ना फ्रेंड्स लाइन, आपको इस पे दबाना है। देन कैंची पे दबाना है, कैंची इरेजर पे दबाना है, ऐसी कुछ फ्रेंड्स कैंची था। फ्रेंड्स अब यहाँ से आपको ये ओपन हो जाएगा। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स करना क्या है, आपको और दबाना है और इधर जाना है, इधर जाना है, इधर जाना है। फ्रेंड्स ये तो हो गया हमारा पूरा। फ्रेंड्स अब आपको दूसरा शुरू हो जाएगा। आपको यहाँ से करना क्या है फ्रेंड्स, इसका भी आपको बगल का पूरा काट देना है। देखिए फ्रेंड्स मैं आपको दिखा देता हूँ, उस पर दबाना है। देन आपको पीछे का सारा काट देना है। उसका फ्रेंड आपको करना क्या है, आगे जाना है। जैसे जहाँ तक फ्रेंड्स आपको ये ख़त्म होती है, आपको उस पर दबाना है। देन आगे का पूरा काट देना। उसके बाद फ्रेंड आपको क्या करना क्या है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करा दी थी फ्रेंड, आपको बता दिया था मैंने। फ्रेंड आपको एल्बम्स में जाना है। देन डाउनलोड के फोल्डर देखिए फ्रेंड, यहाँ 2 डाउनलोड फाइट के फोल्डर आ चुके हैं। फ्रेंड अब ये फाइट का फोल्डर में आपको जाना है। फ्रेंड यहाँ पे आपको ऐसे कई सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। फ्रेंड ये जो आपको पंच साउंड इफेक्ट दिख रहा है, आपको क्या करना है, जहाँ पे फ्रेंड ये कार दोनों टकराई थी, ऐसी फ्रेंड देखिए फ्रेंड ये कार दोनों टकराई हैं। फ्रेंड आपको एल्बम में आना है फाइट साउंड इफेक्ट, यहाँ पे आपको दोनों डायमंड से यूज़ कर सकते हैं। और फ्रेंड यहाँ पे मैंने ये फेस 1 जो दिख रहा है फ्रेंड, जैसे इसके लिए फ्रेंड्स मैं आपको वीडियो डाल दूँगा अपने चैनल पे। आपको वहाँ से उस वीडियो को डाउनलोड करना है। वीडियो डाउनलोड कैसे करते हैं, आपको उस वीडियो की लिंक भी इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसकी भी लिंक फ्रेंड्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अभी फ्रेंड मैं डालूंगा इसके बाद कोई सी वीडियो, उसमें फ्रेंड मैं साउंड इफेक्ट दूंगा, क्रिएटिव कॉमन्स होगा, नॉन कॉपीराइट। उसमें फ्रेंड आपको क्या करना होगा, अपने जो है डाउनलोड करके मेरी ये वीडियो डाउनलोड करनी होगी। देखिए फ्रेंड यहाँ पे मैंने दबाया और देन ये फ्रेंड प्लस दिख रहा है, आपको प्लस पे दबाना है, इस पर दबाना है। ये देखिए फ्रेंड जो साउंड दिख रहा है इस पर दबाना है। ये जो वॉल्यूम का आपको 200 कर देना है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स इस तरीके का आपको कुछ अच्छा सा लुक आएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको ऑडियो पे दबाना है। तो जाइए फ्रेंड मैं आपको अच्छे से बता देता हूँ। ऑडियो पे जाएंगे, आपको फाइट पे जाना है। फ्रेंड यहाँ पे मैंने एक और की लिंक प्रोवाइड करा दी आपको, फ्रेंड को अच्छा साउंड इफेक्ट की, आपको इसको भी पूरा ऐड कर लेना है। प्लस पे दबाना है, पूरा ऐड हो जाएगा। फ्रेंड बाई चांस आपको कहाँ तो यहाँ तक तो फ्रेंड लोप कर लेना, जहाँ तक आपकी वीडियो जाएगी वहाँ तक फ्रेंड की लोप हो जाएगा। फ्रेंड अब यहाँ से आपको देख सकते हैं फ्रेंड्स, आपको जैसा करना है वैसा कर लेना है। फ्रेंड सेव कैसे करना है, आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको जहाँ पे भी वो वीडियो है उसको सेव कर लेना है। ये तो फ्रेंड ये दिख रहा है शेयर जैसा कुछ ऑप्शन, आपको इधर से आपको क्वालिटी कर लेनी है, फुल हाई पे करना है। देन फ्रेंड यहाँ पे आपको HD फुल HD मिल जाएगा, आपको HD कर लेना है। FPS फ्रेंड्स आप चूज़ कर सकते हैं, आपको हाई कितने भी MB के हिसाब से कर लेना है। एक्सपोर्ट दिख रहा है फ्रेंड्स, इधर से आपको एक्सपोर्ट हो जाएगा। एक्सपोर्ट करने के बाद फ्रेंड्स आप उसको कहीं पर भी शेयर कर सकते हैं। सो आज यही थी आज की वीडियो। आई होप का फ्रेंड आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को दी लाइक, चैनल को दी सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।